एक गांव में एक किसान रहता। वह हमेशा परेशान और उदास रहता था। फिर एक दिन किसान दुखी होकर खेत में बैठा था कि तभी एक बहुत बड़ा तोता उड़कर आया और अपनी चोंच से एक छोटा सा बीज गिरा गया। तोता बोला, इसे लगाकर देखो। किसान ने उस बीज को मिट्टी में लगाया और रोज पानी देता रहा। कई दिन बीत गए लेकिन कोई पौधा नहीं निकला। किसान दुखी होकर बोला, शायद ये बीज भी बेकार है। तभी अचानक बारिश होने लगी। बरसात की बूंदें गिरते ही मिट्टी से एक हरी भरी आम का पेड़ निकल आया। धीरे धीरे उस आम के पेड़ पर मीठे मीठे फल लग गए। किसान खुशी से झूम उठा और बोला, वाह, मेहनत और धैर्य का फल मीठा होता है। जिंदगी में कितना भी अंधेरा क्यों ना हो, उम्मीद का बीज हमेशा फल दे।